friends, today I am repeating, doing revise of your course. So for the preparation of your examination, as we have come to know that examination of the classes will be held inshallah as per schedule. So I advise you to do preparation with your full concentration. So for that, I am, even college is doing its effort, and I am doing my let me do the revision of your first chapter, that is our most important chapter, the age of proboord. The age of proboord, proboord ka zamana. So dear students, let me tell you what is proboord. Actually, you know the well what proboord is. What proboord is, you know well, right? For your understanding, let me tell you, every machine call can be said robot, like a laptop, computer, fan, machinery, heavy machinery, industrial machinery, washing machine. These sort of examples are simple robot. But here human mind is thinking over making human life far more easy, far easier, right? So the scientists are thinking making personal robot. Personal robots will help you do your home chores, right? Your household works, they will help you in your household works. So to make personal robot, to make it short, the title is Proboord. So the age of Proboord, Proboord ka zamana, right dear students? So let me read some of the lines for you that I have written for you to make you understand. A computer have become a commonplace thing today, and so will become robots in only 3 years time. Acha, ab computer hamari zindagi mein ek aam cheez ban chuka hai, aur isi tarah se robots bhi hamari zindagi mein kuch saalon mein aam ban chuke hain. They will change the lifestyle of men living in the modern world of the 21st century. 21st sadi ki jadid zindagi mein wo hamari rehne sehne ke tareeke kaar ko badal denge. 21st sadi, dear students, supposed to be very modern century. To isme hamari zindagi ko ye puri tarah change kar denge, bahut modern living ho jayega. A robot is a kind of machine which works like a man. Robot एक ऐसी machine होती है. यहाँ पर एक छोटा सा introduction robot का भी ले लेते हैं. वैसे तो मैंने आपको already थोड़ा समझाया है. Robot एक ऐसी machine होती है जो कि इंसान की तरह काम करती है. It is constructed in a shape which gives a description of a man. एक ऐसे shape में इसको बनाया जाता है जो कि एक इंसान का हुलिया पैदा करता है, एक इंसान का हुलिया show करता है. Today computers are being used in every field of life. अब आज के ज़माने में computers ज़िंदगी की हर field में इस्तेमाल हो रहे हैं, हर field में. Even के kitchen में भी आप कहीं कहीं computer use कर लेते हैं, कोई recipe देखने के लिए, कोई technique देखने के लिए, कोई मसाला देखने के लिए. तो computer हमारी ज़िंदगी में हर step पर हमारे साथ साथ चल रहा है, right? Therefore a computer with a body and moving parts with wheels called robot. तो ऐसा कंप्यूटर जिसकी बॉडी हो और मूव करने के लिए जिसके व्हील्स हो, जाहिर है इंसान के पास टांगे होती है मूव करने के लिए, अब रोबोट को भी चलाने के लिए कुछ चाहिए तो उसके व्हील्स लगे हुए होते, तो उसे प्रोबोट कहा जाता है. हेंस वी कैन से दिस इज द एज ऑफ प्रोबोट. तो हम कह सकते हैं इसी जमाने को, जो हमारा जमाना है, जहाँ पर हमारे पास रोबोट भी है, हमारे पास प्रोबोट भी है, इजाद हो चुका है, इनोवेशन हो चुकी है, बन चुका है, ठीक है ना? तो इसको हम एज ऑफ प्रोबोर्ड, प्रोबोर्ड का जमाना कहते हैं, राइट डियर स्टूडेंट्स? अ पर्सनल कंप्यूटर कैन बी चेंज्ड टू अ प्रोबोर्ड. राइटर कहता है कि एक पर्सनल कंप्यूटर होता है, जो जाती कंप्यूटर होता है, वो एक प्रोबोर्ड में चेंज हो सकता है. डूइंग द एंटायर वर्क्स ऑफ हाउसहोल्ड्स लाइक स्वीपिंग, डस्टिंग एंड वॉशिंग क्लोथ्स. अब जैसे घर के सारे काम करने की उसके अंदर सलाहियत होती है, जैसे स्वीपिंग, झाड़ू लगाना, डस्टिंग, मिट्टी घर साफ करना, वॉशिंग क्लोथ्स, कपड़े धोना,
अब ये काम आजकल एक बड़ी मजे की बात मैं बताऊँ, ये काम आजकल सभी को बड़ी मुश्किल होती है, सबको दुनिया के मुश्किल काम आजकल यही लगते हैं, कपड़े धोना, डस्टिंग करना, स्वीपिंग करना, मुश्किल मुश्किल काम करने लगे हैं आजकल लोग, बड़े शौक से करते हैं, गर्ल्स भी करती है, बॉयज़ भी करते हैं, करियर बनाते हैं, फ्यूचर बनाते हैं, दैट इज़ फॉर मोस्ट डिफिकल्ट वर्क। बट यहाँ पर लोग बड़े क्यूरियोसिटी के साथ अपना करियर बनाते हैं, फ्यूचर बनाते हैं, और बड़े बड़ी कहना चाहिए कि उनको इंटरेस्ट होता है कि कुछ बन जाए, किसी लाइफ फाइव हो जाए। लेकिन जब बात आती है छोटे से कामों की, छोटे छोटे कामों की, घर के कामों की, स्वीपिंग, डस्टिंग, वॉशिंग, तो बड़ी जान निकल रही होती है। तो इज इन दैट मिरेकल इन दिस एरा के मतलब अब एक पर्सनल कंप्यूटर हमारी स्वीपिंग, डस्टिंग और वॉशिंग कर सकता है। मेड्स से भी हम लोग बहुत तंग आ चुके हैं, मेड्स कभी अच्छा काम नहीं करती है और इतनी छुट्टियां करती है कि आधा आधा महीना तो हमें ही काम करना पड़ता है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ें याद हुई है। एक्सक्यूज मी डियर स्टूडेंट्स, बिसाइड्स दीज दे कैन ऑल्सो डू मोर डिफिकल्ट जॉब्स। अच्छा, इसके अलावा वो और मुश्किल काम भी कर सकते हैं, जैसे कि लाइक टीचिंग चिल्ड्रन, मेकिंग मील इन द किचन, गार्डिंग द हाउस एंड प्लेइंग विद यू इन द लेजर। अच्छा, सबसे मुश्किल काम टीचिंग आ गया, बच्चों को पढ़ाना। यानी कि राइटर कहता है कि रोबोट इससे भी ज़्यादा मुश्किल काम कर सकते हैं, जैसे कि बच्चों को पढ़ाना। तो अब आप समझ लें बच्चों को पढ़ाना कितना मुश्किल काम होता है, बच्चे पढ़ने को तैयार भी नहीं होते, उनको तैयार भी करना होता है, माइंड मेकिंग करनी होती है, और उसके बाद उनको पढ़ाना, ठीक है ना, बड़ा मुश्किल काम होता है, वैसे हर कोई जानता है इस बात को। मेकिंग मील, खाना बनाना, ये भी बड़ा मुश्किल लगने लगा आज के ज़माने में, मेकिंग मील इन द किचन, किचन में खाना बनाओ, तो ये भी बड़ा गर्मी होती है, चूल्हे की आंच लग रही होती है, कलर ख़राब हो रहा होता है और सारी ब्यूटी ख़राब हो रही थी, लड़कियों को बड़ा वो होता है कि उनके हाथ ख़राब हो रहे होते हैं, उनकी स्किन ख़राब हो रही होती है, उनका कॉम्प्लेक्शन ख़राब हो रहा होता है। चलो ये भी सॉल्व हो गया, अब किचन में कंप्यूटर रोबोट किचन में कुकिंग करेगा आपके लिए। गार्डिंग द हाउस, घर की हिफाजत। अब जिस बंदे पर हम भरोसा करके घर की हिफाजत के लिए उसे अपना वॉचमैन मुकरर करते हैं, कभी कभी वो भी धोखा दे देता है और वो चार लोगों को मिलके वही घर घूमने का सबब बन जाता है, ऐसी भी न्यूज़ सुनने में आ जाती है। तो भाई ये भी मसला हल हो गया कि अब एक ऐसी मशीन घर की हिफाजत करेगी जिससे मैं धोखे का चांस ही नहीं, वो तो मशीन है, वो तो चार लोगों को बुलाकर घर को लूट मार नहीं करवा सकती, बल्कि वो अपनी जिम्मेदारी जो उसको प्रोग्राम किया गया है वो बस उसे फॉलो करना चाहती। सो ये आपके हुक्म के मुताबिक करने वाला नौकर होगा। एंड प्लेइंग विद यू इन द लेजर, और कभी कभी आप फ्री टाइम में बोर हो रहे हो, कोई आपके साथ नहीं हो, तो ये रोबोट आपको फ्रेंडशिप, आपको कंपनी भी प्रोवाइड करेगा, आपके साथ खेलेगा, आपके साथ इंजॉय करेगा। अब वॉट एवर क्या आपकी फीलिंग होती है ये तो एक्सपीरियंस करने के बाद ही पता चलेगा, आई होप के मज़ा। जी, दो रोबोट्स आर वर्किंग इन फैक्ट्रीज। हाँ, अगर से रोबोट फैक्ट्रीज में काम कर रहे हैं, देयर इफेक्ट्स कैन नॉट बी फेल्ट इन द सोसाइटी। अच्छा, जो रोबोट फैक्ट्रीज में काम कर रहे होते हैं वो बहुत बड़े बड़े रोबोट्स होते हैं, इंडस्ट्रियल रोबोट्स, इंडस्ट्रियल मशीनरीज की बात हो रही है, ठीक है, तो उनका इफेक्ट हमें सोसाइटी में या डेली लाइफ में नज़र नहीं आता। रोबोट्स आर बीइंग यूज्ड इन मेनी फील्ड्स ऑफ लाइफ सच एज एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री। ये तो ऑब्वियस हो गई बात कि रोबोट्स जिंदगी के बहुत सारी फील्ड में काम कर रहे होते हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर में भी काम कर रहे हैं और इंडस्ट्री में भी काम कर रहे हैं। अगर हम इंडस्ट्री की बात करते हैं तो एक इंडस्ट्री तो है नहीं, बेशुमार इंडस्ट्रीज हैं, बेशुमार प्रोडक्ट्स हैं, ज़िंदगी के हर ज़रूरत के लिए प्रोडक्ट्स तैयार की जा रही है इंडस्ट्री में। तो मतलब हर तरह की इंडस्ट्री में रोबोट काम कर रहे हैं। इंडस्ट्रियल रोबोट्स कैन इंक्रीज द ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट ऑफ अ कंट्री। अच्छा, अब फ़ायदा देखें, रोबोट का फ़ायदा देखें कि इंडस्ट्रियल रोबोट जो मुल्क की प्रोडक्ट है उसमें इजाफा करते हैं, ठीक है ना, उसमें इजाफा करते हैं, राइट। वन रोबोट विल बी एबल टू डू वर्क ऑफ एटलीस्ट 10 men। एक रोबोट कम से कम 10 लोगों का काम करता है। यही बात है कि जब इंडस्ट्री को लॉन्च किया गया था लोगों ने प्रोटेस्ट किया था, क्योंकि वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट का ख़तरा लोगों को नज़र आया था, क्योंकि जहाँ सैकड़ों लोग काम कर रहे थे, अगर 1000 लोग काम कर रहे हैं तो अब वो काम 10, 20 या 100 लोगों से हो जाएगा। अगर 1000 लोग काम कर रहे हैं तो 100 लोगों से काम हो जाएगा, तो 900 पीपल विल बी अनएम्प्लॉयड,
ठीक है ना। तो ये इस खतरे की वजह से लोगों ने इंडस्ट्री को वेलकम नहीं किया था शुरू में, और बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए थे, और इस तरह के प्रोटेस्ट डिफरेंट जगह दर्ज भी हुए, जैसे कार्लाइल्स पास्ट एंड प्रेजेंट, कार्लाइल की बुक है पास्ट एंड प्रेजेंट, उसमें इंडस्ट्री के अगेंस्ट बड़ा इंडिग्नेंट प्रोटेस्ट जो है ना उसके अंदर रिकॉर्ड किया गया। हाउ एवर दे कैन क्रिएट द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, हाँ बहरहाल जो मैं आपको बता रही हूँ कि अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम हो सकता है ड्यू टू दैट के रोबोट्स ज़्यादा लोगों का काम संभाल लेते हैं, तो जाहिर सी बात है कि ज़्यादा लोग अनएम्प्लॉय रह जाते हैं। बहरहाल इसका भी सोल्यूशन सोचना पड़ेगा। हाउएवर द रोबोट्स इन्फ्लुएंस ऑन द सोसाइटी कैन बी फेल्ट एट वंस, हाँ बहरहाल रोबोट्स का जो इन्फ्लुएंस है, जो असर है, वो सोसाइटी के ऊपर फौरन ही महसूस किया जा सकता है। रोबोट्स का या मशीनरी जो इंडस्ट्री में यूज हो रही होती है उनका असर सोसाइटी में महसूस नहीं किया जा सकता, लेकिन जल्दी नहीं किया जा सकता, लेकिन रोबोट्स का असर सोसाइटी के अंदर इनका इन्फ्लुएंस बहुत बहुत जल्दी महसूस किया जा सकता है। द रोबोट्स वर्क एट होम्स मेकिंग आवर लाइफ्स कंफर्टेबल ईजियर सेफर एंड मोर प्लेजेंट, अच्छा रोबोट्स जो घर में काम करते हैं वो हमारी ज़िंदगी को आरामदेह, ज़्यादा आसान, ज़्यादा महफूज और ज़्यादा खुशगवार बना देते हैं। जैसे मैंने अभी आपको पिछली स्लाइड्स में बताया कि रोबोट्स की वजह से हमें डस्टिंग नहीं करनी पड़ेगी, स्वीपिंग नहीं करनी पड़ेगी, कुकिंग नहीं करनी पड़ेगी, कंफर्टेबल हो गई हमारी लाइफ, ईजियर हो गई हमारी लाइफ। इसके अलावा अगर हम घर की हिफाजत के लिए रोबोट को प्रोग्राम कर देते हैं तो फिर हमारी लाइफ ज़्यादा सेफर हो गई। अब हमारे पास प्लेजेंट के लिए बहुत टाइम है, बल्कि रोबोट हमारे साथ खेल भी सकता है तो वो हमें एक प्लेजेंट टाइम भी प्रोवाइड करता है। द लाइफ विल बिकम सडनली चेंज इन द फ्यूचर बिकॉज ऑफ दीज रोबोट्स एंड रोबोट्स, अब फ्यूचर में हमारी लाइफ यकीनन चेंज होने वाली है इन रोबोट्स और रोबोट्स की वजह से। नाउ पीपल हैव अ प्रोफाउंड स्लंबर एज रोबोट्स आर देयर गार्ड देयर हाउस आर देयर टू गार्ड देयर हाउसेस। अब देखिए, अब लोग गहरी नींद सो सकते हैं क्योंकि अब रोबोट या रोबोट उनके घर की हिफाजत कर रहे हैं, ठीक है। वैसे लोगों को धड़का लगा रहता था अगर रात के 2 बजे किसी की दरवाजे की आवाज़ आ गई, चाहे वो हवा से हिला हो, गेट की आवाज़ आ गई तो इंसान नींद से बेदार हो जाता है। अगर किसी और वजह से कोई और साउंड क्रिएट हो गया, कोई मूवमेंट नज़र आ गई तो इंसान की नींद ख़राब हो जाती है। अब क्या है, अब अगर ऐसा कुछ होता भी है तो हुआ करे, रोबोट्स हैं हमारे घर की हिफाजत के लिए और वो अपना काम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो नाउ पीपल हैव यू नो प्रोफाउंड स्लंबर, एक गहरी नींद ले सकते हैं। द रोबोट्स सेलर्स डिमॉन्स्ट्रेट देयर पोटेंशियल एट देयर शोरूम्स, और रोबोट सेलर भी होते हैं वो शोरूम्स में अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करते हैं और वो वहाँ पर भी अपनी जिम्मेदारी बहुत अच्छे तरीके से निभाते हैं। Hence we can say shortly that the robots are an example of the exciting advanced technology. मज़े की बात है ये कि अब हम ये कह सकते हैं कि रोबोट एक मिसाल है ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी की एक मिसाल है रोबोट्स। People using robots do not need a strenuous lifestyle. जो लोग रोबोट यूज़ कर रहे हैं उन्हें सख्त मेहनत की ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। दे बिकम रादर ईजी गोइंग एंड हैविंग अ लॉट ऑफ स्पेयर टाइम एट देयर डिस्पोजल, वो अब ज़्यादा आसानी से ज़िंदगी गुजार सकते हैं और उनके पास बहुत सारा फारिग वक्त होगा, स्पेयर टाइम बहुत सारा फारिग वक्त होगा। अब आप देखें कराची की ही ज़िंदगी की मिसाल ले लें, सवेरे उठते हैं लोग, जिन लोगों ने जॉब ज्वाइन की भी होती है वो सुबह उठते हैं और सुबह ही नाश्ता किया नहीं किया, अपनी सेहत की फिक्र है नहीं किए, बस निकल पड़ते हैं अपने जॉब प्लेस को पहुंचने के लिए, क्योंकि ट्रैफिक की वजह से, ट्रैफिक कंजेशन की वजह से, जाहिर सी बात है पॉपुलेशन ज़्यादा है तो अपनी जॉब प्लेस पर पहुँचना दैट इज़ नॉट एन ईजी टास्क, दैट बिकम्स
एंड अपहिल टास्क माय डियर फ्रेंड, बहुत मुश्किल हो गया है। तो लोग बजाय इसके कि सुकून से नाश्ता करें और फिर अपनी मंजिल की तरफ निकले, अपनी जॉब प्लेस की तरफ निकले, अपने ऑफिस के लिए, लोग वैसे ही निकल पड़ते हैं। बस उठते हैं जल्दी जल्दी, अपने ड्रेसअप हुए, फ्रेश हुए और निकल पड़े। कुछ खाया नहीं खाया, पिया नहीं पिया, इसकी फिक्र नहीं है, निकल पड़े। और फिर शाम में वो थके हारे घर में इस तरह पहुँचते हैं कि उनका किसी से बात करना तो दूर की बात है, अपना मुंह देखने का भी दिल नहीं करता। इतना थक चुका होता है इंसान कि उसको ये लगता है कि बस कुछ खाओ उल्टा सीधा और बस बिस्तर में घुस जाओ, इसके अलावा कोई काम नहीं, इसके अलावा कोई बात नहीं करे। लेकिन भाई घर तो ऐसे नहीं चलता ना, तो टाइम चाहिए होता है घर को भी मैनेज करने के लिए। जिस तरह हम ऑफिस में काम करते हैं, ऑफिस मैनेज करते हैं, इस तरह घर में भी टाइम चाहिए होता है, बहुत टाइम चाहिए होता है। तो अब रोबोट की वजह से हमारे पास बहुत सारा फारिग टाइम है। ना सिर्फ ये कि हम ऑफिस में भी रिलैक्स होंगे, हम घर में भी रिलैक्स हैं और घर के कामों के अलावा हमारे पास बहुत वक्त होगा। तो अब जिंदगी इंसान की अपने खुद के लिए एक कंफर्टेबल, खुद के लिए एक प्लेजेंट हो गई है, जो कभी इंसान अपने बारे में नहीं सोच सकता था इतनी टफ लाइफ में, वो अब सोच सकता है कि क्या रिफ्रेशमेंट की जाए, क्या रिक्रिएशन की जाए। दे विल हैव मोर इफेक्ट ऑन सोसाइटी देन एनी अदर इन्वेंशन। हाँ, रोबोट का इफेक्ट सोसाइटी के ऊपर ज़्यादा होता है बजाय किसी और इन्वेंशन के, इसका इफेक्ट ज़्यादा होगा। और रोबोट जो इंडस्ट्रियल रोबोट्स होते हैं उनसे ज़्यादा रोबोट्स का इफेक्ट हमारी लाइफ पर पड़ता है और वो नज़र भी आ। डियर स्टूडेंट, आई हैव रिटन सम ऑफ द डिफिकल्ट वर्ड्स, क्योंकि जब हम सीन कॉम्प्रिहेंशन कर रहे होते हैं इन चैप्टर्स में से, लेट मी टेल यू माय डियर स्टूडेंट, चैप्टर्स में से सीन कॉम्प्रिहेंशन आता है क्योंकि इसका एक या दो या तीन पैराग्राफ्स एक्सट्रैक्ट कर लिए जाते हैं और उसमें से कुछ सवाल दिए जाते हैं और उसमें से कुछ वर्ड्स निकाले जाते हैं जिनके, जो डिफिकल्ट वर्ड्स होते हैं जिनके आपको इंग्लिश में मीनिंग देने होते हैं माय डियर स्टूडेंट्स। तो फिर इस तरह से है कि कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स मैंने यहाँ पे लेकर आई हूँ ताकि आपको आसानी हो, समझ में आए कि हाँ किस तरह से इनके मीनिंग आपको लिखने हैं। बाज़ औक़ात स्टूडेंट इंग्लिश के उर्दू में मीनिंग लिख देते हैं, वो पूरी तरह कैंसिल हो जाते हैं, बल्कि बहुत गलत बात है कि आप इस स्टैंडर्ड पे आके वो इंग्लिश की मीनिंग उर्दू में लिखें। इंग्लिश के मीनिंग आपको सिंपल इंग्लिश में लिखने होते हैं और एज़ यू अंडरस्टैंड द वर्ड, ठीक है ना। तो मैंने कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स लिखे हैं, जैसे कि स्लम्बर हमारे अभी पैराग्राफ में इस्तेमाल हुआ, स्लम्बर का मतलब होता है स्लीप, सोना। स्ट्रेनियस का मतलब एनर्जेटिक, नीडी एनर्जी, नीडिंग एनर्जी, यानी कि स्ट्रेनियस लाइफ की वहाँ पे जो इस्तेमाल हुआ है, इनके ज़्यादा एनर्जी यूज़ करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। स्ट्रेनियस यानी कि एनर्जेटिक। प्रोफाउंड, प्रोफाउंड का मतलब होता है डीप। प्रोफाउंड स्लम्बर इस्तेमाल हुआ हमारे उसमें फ्रेज, गहरी नींद, ठीक है ना, डीप स्लीप। डिमॉन्स्ट्रेट, टू शो बाई डूइंग प्रैक्टिकल। डिमॉन्स्ट्रेट का मतलब होता है जब भी आप कहीं शॉपिंग वगैरह के लिए जाते हैं या आप कोई कार वगैरह खरीदते हैं तो डिमॉन्स्ट्रेट किया जाता है, कार को दिखाया जाता है, प्रोडक्ट को दिखाया जाता है, जो चीज़ चला कर दिखाई जा सकती है उसको चला कर भी दिखाया जा सकता है, दिखाया जाता है। पोट्रे, टू शो टू डिस्क्राइब। विस्क, टू मूव क्विकली, ये हमारे चैप्टर में इस्तेमाल हुआ है, ये तो पैराग्राफ मैंने आपको थोड़ा समराइज़ किया है स्टोरी समराइज करने के लिए, बट ये चैप्टर में इस्तेमाल हुआ है। विस्क, टू मूव क्विकली, तेज़ी से मूव करना। यूटोपिया, यूटोपिया एन इमेजिनरी परफेक्ट वर्ल्ड। यूटोपिया के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, यूटोपिया कंसिडर किया जाता है एक ऐसी दुनिया जहाँ पर कोई मसला हो गई नहीं, बिल्कुल परफेक्ट दुनिया। अब जैसे कि अब हमारे यहाँ आप देखें कि गैस का मसला, बिजली का मसला, कूड़े का मसला, मिट्टी का मसला, गंद का मसला, अब एलर्जी है लोगों को, यानी कि बेशुमार मसाइल हैं। और चूंकि हम एक कहना चाहिए कि हम एक तरक्की याफ्ता, तरक्की पजीर मुल्क है, तो इस वजह से हम इन मसाइल का सामना हमें करना पड़ता है, ठीक है ना। इसके अलावा थोड़ी हमारे सिस्टम भी परफेक्ट नहीं है। अच्छा, फॉरेन कंट्रीज़ की हम बात कर लें, डेवलप्ड कंट्रीज़ की बात कर लें, जदीद तरक्की याफ्ता अमरीका की बात कर लें, बरतानिया की बात कर लें, तो क्या यहाँ भी मसाइल नहीं है? नहीं, यहाँ भी मसाइल है, कितना भी परफेक्ट हो मसाइल होते हैं। तो एक इमेजिनरी जगह कंसिडर की गई यूटोपिया, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है, जहाँ कोई मसले मसाइल नहीं होते, ठीक है ना। तो बहरहाल मिसालों में इसको इस्तेमाल करते हैं। एक्सटेंसिव, वेरी वास्ट, बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा। फॉर्मिडेबल, डिफिकल्ट, बहुत डिफिकल्ट।
चोर्स या कोर भी कहते हैं इसको, पीस ऑफ रूटीन वर्क, डेली के रोजमर्रा के काम, हम इसे होम चोर्स कहते हैं, यानी कि घरेलू काम काज, ठीक है ना। लेट्स टेक सम डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन आंसर का सेशन देख लेते हैं हम क्या है। नंबर वन क्वेश्चन, व्हाई कंप्यूटर्स आर बिकमिंग कॉमन नाउअडेज, आजकल कंप्यूटर्स क्यों कॉमन हो रहे हैं, क्यों जिंदगी में फैलते जा रहे हैं, हर हर फील्ड में हर जगह कंप्यूटर्स क्यों मौजूद हैं, ठीक है। राइटर सेज कंप्यूटर्स आर हेल्पिंग अस इन कैलकुलेशन, ड्राइंग पिक्चर्स, कीपिंग द रिकॉर्ड्स। अब देखें कंप्यूटर्स हमारी किस किस चीज़ में मदद कर रहा है, कैलकुलेशन में मदद कर रहा है, वो कैलकुलेशन जो इंसान, बहुत बड़ी बड़ी कैलकुलेशन होती हैं जो इंसान नहीं कर पाता या आसानी से नहीं कर पाता, वो कंप्यूटर सेकंड्स में कर देता है, ठीक है ना। अच्छा, ड्राइंग पिक्चर तो इसका ताल्लुक था एस्थेटिक सेंस से इंसान के, ठीक है ना, इंसान को शौक होता है पिक्चर ड्राइंग करने का, लेकिन इसके अलावा आपकी स्टडी में, इसके अलावा आपके प्रोजेक्ट्स में इसकी ज़रूरत होती है, तो जहाँ पर ये बहुत तेज़ी से काम किया जाता है। अगर बात करते हैं हम आर्टिस्टिक साइंस की, तो वहाँ तो मतलब टाइम लग सकता है पिक्चर ड्रॉ की जाए, या किस किस्म की चीज़ वो मतलब प्रोडक्ट तैयार करें, या किस किस्म का पीस ऑफ आर्ट तैयार कर रहे हैं, ठीक है ना। मगर हमें प्रोफेशनली बहुत तेज़ी से काम चाहिए होता है, तो यहाँ पर कंप्यूटर पिक्चर ड्राइंग करके भी हमें सहूलत दे रहा है। कीपिंग द रिकॉर्ड्स, अब रिकॉर्ड्स रखना, पहले तो इन एवरी ऑफिस देयर यू कुड फाइंड पाइल्स ऑफ फाइल्स, और इतनी सारी फाइलों में रख रख कर भी जो है ना रिकॉर्ड ख़राब होता था, इसके अलावा पेपर ख़राब हो जाते थे, एक्सपायर हो जाते थे, तो बड़ी तबाही हो जाती थी, फिर भी आग लग गई, ये हो गया, इस किस्म के हादसा हो गए, तो सारे का सारा रिकॉर्ड तबाह हो गया। अब एक छोटी सी USB, एक छोटी सी चिप में, और किसी भी लैपटॉप में, किसी भी कंप्यूटर में आप बेशुमार अपना डेटा, अपना रिकॉर्ड रख सकते हैं, मेकिंग सम एनालिसिस एंड सो मैनी अदर पर्पजेज, और बहुत सारे मकासद के लिए कंप्यूटर इस्तेमाल हो रहा है। डियर स्टूडेंट्स, इन अदर वर्ड्स यू कैन से कंप्यूटर इज हेल्पिंग अस इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ, और हम दूसरे लफ्जों में ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर हमारी जिंदगी के हर मैदान में हमारी मदद करता है। दैट इज़ वाई दे आर बिकमिंग सो कॉमन नाउडेज, और यही वजह है कि वो हमारी ज़िंदगी में बहुत कॉमन हो रहे हैं, क्योंकि वो हमारी ज़िंदगी के हर मैदान में हमारी मदद कर रहे हैं, हमारा साथ दे रहे हैं, हमारे काम आ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि फिर वो हमारी ज़िंदगी में कॉमन होते चले जा रहे हैं। लेट्स टेक अनदर क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक्सक्यूज मी, व्हाट इज रोबोट एंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ रोबोट एंड अ प्रोबोट। हाँ, ये मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था, ठीक है। अब इस सवाल के जवाब में हम देख लेते हैं, अ प्रोबोट इज अ मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ पर्सनल कंप्यूटर विच इज मेड बाय फिटिंग सम मूविंग पार्ट्स एंड व्हील्स ऑफ मशीन इन अ शेप लाइक अ मैन फॉर डूइंग डिफरेंट पर्पसेस। अच्छा, प्रोबोट एक मॉडिफाइड फॉर्म है पर्सनल कंप्यूटर की, यानी कि पर्सनल कंप्यूटर जो अपने ज़ाती मकासद के लिए रखते हैं, तो इसी तरह से पर्सनल रोबोट है, ये रोबोट की, ये पर्सनल कंप्यूटर की मॉडिफाइड फॉर्म है, जिसे हम कुछ बॉडी पार्ट्स जिसमें आर्म्स लगाए जाते हैं, हैंड लगाए जाते हैं, उसकी फिंगर्स भी बनाई जाती हैं, ठीक है, और लेग्स की जगह व्हील्स लगाए जाते हैं ताकि वो मूव कर सके, ठीक है ना। और इसके अलावा होता तो वो मशीन ही है, लेकिन उसको एक मैन का शेप दिया जाता है मुख्तलिफ मकासद के लिए, वो उसको एक इंसानी शेप दिया जाता है ताकि वो इंसानी जो एक्टिविटीज़ है वो करने के लिए हेल्पफुल रहे, ठीक है। डियर स्टूडेंट्स, लेट्स टेक अनदर क्वेश्चन, व्हाट हाउसहोल्ड चोर्स कैन अ रोबोट डू, क्या घरेलू कौन से कामकाज हैं जो एक रोबोट कर सकता है, ये भी मैंने आपको बताया है डिफरेंट स्लाइड्स में, प्रीवियस स्लाइड में, व्हाट हाउसहोल्ड चोर्स कैन अ रोबोट डू, क्या घरेलू कामकाज एक रोबोट कर सकता है। अ रोबोट कैन ऑलमोस्ट डू ऑल द हाउसहोल्ड चोर्स, एक रोबोट तकरीबन घर के तमाम काम कर सकता है,
करके तमाम काम कर सकता है। ये तो बहुत ही मज़े की बात है, करके तमाम काम रोबोट कर देगा, रोबोट कर देगा, और हम घर जाके बस आराम फरमाएंगे, खाना हमें लगा हुआ मिलेगा, नाश्ता हमें बना हुआ मिलेगा, ठीक है ना। ये जो चैप्टर है इसके पहले पैराग्राफ में कुछ इस तरह का एक सिचुएशन क्रिएट की जाती है कि सोचे आप गहरी नींद से उठते हैं, पुरसुकून नींद, कि आपके घर को कोई ख़तरा नहीं है कि कुछ कोई हादसा हो सकता है, कोई लूट सकता है, हर एंगल से प्रोबोट उसकी हिफाजत करता है। और फिर आप उठते हैं सुबह फ्रेश होकर, जब आप आते हैं तो आपको किचन में जाकर अपना नाश्ता बनाने की ज़रूरत नहीं, आपके टेबल पर नाश्ता बना हुआ रखा होता है, ठीक है ना। और चूंकि आपको सुबह अखबार पढ़ने की आदत है तो न्यूज़पेपर भी साथ ही रखा हुआ, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं और अपना नाश्ता बड़े मज़े से एंजॉय करते हैं, ठीक है। उसके बाद आप बड़े सुकून से तैयार होके और अपने ऑफिस के लिए निकल जाते हैं, ठीक है। और पीछे से आपको ये भी फिक्र नहीं है कि बच्चे क्या करेंगे, क्योंकि पर्सनल रोबोट बच्चों को ट्यूशन भी देगा, वो मुश्किल सब्जेक्ट्स जैसे कि मैथ्स है, इंग्लिश है, डिफरेंट अदर बायोलॉजी, हर तरह के सब्जेक्ट जो है ना वो बच्चों को पढ़ाएगा। इसके बाद बच्चों का फ्री टाइम होगा तो उनका जो है ना प्ले टाइम होगा, वहाँ पर भी रोबोट बच्चों के साथ मतलब खेलेगा। अच्छा, अब इसके अलावा घर के कामों की तरफ आ जाए, डस्टिंग कर लेगा, वॉशिंग कर लेगा, कुकिंग कर लेगा और घर की देखभाल भी कर लेगा। तो ये तो सारे काम ही हो गए, ये तो बहुत ही मज़ा आ गया। अब जब आप घर वापस आएंगे तो फिर आपको खाना बना हुआ मिलेगा, जिसे आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ बैठ के इंजॉय करेंगे, खाएंगे, थोड़ी गपशप करेंगे, ठीक है। उसके बाद रोबोट आपके बच्चों को सुलाएगा, ठीक है, उनके कमरों में उनको कंफाई करेगा, राइट। और आप अपने रूम में आराम से कोई इंटरेस्टिंग सी बुक पढ़ते हुए सो जाएंगे, ठीक है। तो कंप्यूटर जो रोबोट होगा वो बच्चों को पढ़ाएगा भाई इंटरटेनिंग द पीपल एंड मैनी मोर, और लोगों को इंटरटेन भी करेगा। इसके अलावा भी रोबोट बहुत सारे काम करेगा आपकी सोच से बढ़ के, जो घरेलू रोबोट जो बनने वाला है या शायद जो बन चुका है, वो आपकी घरेलू ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कम्फर्ट लाने वाला है, ठीक है। लेट्स सी कि कौन कौन इस रोबोट को अफोर्ड कर पाता है, कौन कौन अपने घर में लाता है और कौन इसको पसंद करता है, ठीक है ना भाई। मुझे ज़ाती तौर पे तो अपने लिए बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन अब मैं भी ज़िंदगी में बहुत मेहनत कर करके अब मेरा भी दिल करेगा कि भाई कोई तो हो के जो मेरे कुछ काम कर दे, घर के काम कम से कम समेट ले। मैं ज़ाती काम कर लूँगी, लेकिन घर के काम थोड़ा हैवी पड़ जाता है, ठीक है ना। आफ्टर गोइंग बैक फ्रॉम कॉलेज सो आई फील यू नो टायर्ड इनफ, तो आई डोंट लाइक गोइंग इन टू द किचन दैट टाइम। तो उस वक्त वो मुझे खाना बना के दे दे, फैमिली के लिए खाना बना दे, तो फिर हम लोग यानी कि आराम से खाना खाएं, कम से कम थोड़ा बहुत काम हम कर लें अपने, थोड़े बहुत वो कर लें, आए हैं बहुत मज़ा आएगा द रोबोट। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है माय डियर स्टूडेंट्स, व्हाई कैन पीपल स्लीप साउंडली एट देयर होम, क्यों लोग पुरसकून नींद सोते हैं अपने घरों पर, क्यों? क्योंकि द रोबोट कैन गार्ड होम्स एफिशिएंटली सो पीपल कैन स्लीप साउंडली इन देयर होम। जब रोबोट घर की हिफाजत भरपूर तरीके से करेगा, मुकम्मल तरीके से करेगा, तो फिर धड़का ही नहीं, कोई खदशा ही नहीं, कोई डर ही नहीं, कोई खौफ ही नहीं, तो डेफिनेटली हम पूरे तरीके से बेहतरीन तरीके से और पूरी नींद गहरी नींद सो सकते हैं, ठीक है जी। अब है व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ एन इंडस्ट्रियल रोबोट्स, व्हाट विल हैपन इन द वर्ल्ड इफ मेनी रोबोट्स आर स्टार्टेड टू यूज इन डिफरेंट इंडस्ट्रीज। अब ये बताएं क्या इंडस्ट्रियल रोबोट के क्या फ़ायदे हैं, और इंडस्ट्री में अगर बहुत सारे रोबोट्स इस्तेमाल हों तो उससे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। इंडस्ट्रियल रोबोट्स आर डिज़ाइन टू डू डिफरेंट काइंड ऑफ वर्क्स इन इंडस्ट्रीज। इंडस्ट्रीज में मुख्तलिफ कामों के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं। वन इंडस्ट्रियल रोबोट हैज़ एबिलिटी टू डू द वर्क ऑफ 10 मैन, 10 लोगों का काम कर सकते हैं। इंडस्ट्रियल रोबोट्स कैन इंक्रीज द ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट्स ऑफ कंट्री एंड दे कैन मेक टू डू वर्क मोर इजीली। आसानी से काम हो जाएगा। इफ द ट्रेंड ऑफ यूजिंग सो मैनी इंडस्ट्रियल रोबोट्स बिकम कॉमन इन द वर्ल्ड, देन द होल वर्ल्ड विल बी सफर्ड बाय द
डेंजरस प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। हाँ डियर स्टूडेंट्स, ये खतरा अभी तक सर पर मंडला रहा है अनएम्प्लॉयमेंट का, इसका भी कोई सोल्यूशन देखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट टाइप ऑफ रोबोट विल प्रोड्यूस द चेंजेस इन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ पीपल। लोगों की जिंदगी में क्या चेंज लाएंगे और कौन से रोबोट लाएंगे। द टाइप ऑफ रोबोट विल प्रोड्यूस द ग्रेट चेंजेस इन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ पीपल इज नोन एज पर्सनल रोबोट। तो पर्सनल रोबोट है जो बड़ा चेंज लाएगा लोगों की जिंदगी में, विच इज कॉल्ड एज प्रोबोट, जो अभी हम पढ़ते आए हैं कि उसे प्रोबोट कहते हैं। अ प्रोबोट इज बेसिकली अ पर्सनल कंप्यूटर विद अ बॉडी एंड इफ इट इज इक्विप्ड विद व्हील्स इज एनेबल्ड to move from one place to another place, it can do many household works as well. इसके बारे में डियर स्टूडेंट मैं शुरू से आपको बहुत कुछ बताया है कि किस तरह से उसके हाथ है पैर है मूव करेगा और घर के कामों के लिए उसको डिजाइन किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाउ डू यू थिंक दैट अ रोबोट इज यूजफुल देन इंडस्ट्रियल रोबोट। A robot is more useful than industrial robot because industrial robot is designed for a special kind of work, while robot will be used at every home work and will be able to do many household jobs. अब ये देखें कि जो इंडस्ट्रियल रोबोट होते हैं वो एक ही मशीन एक ही रोबोट एक ही तरह का काम कर रही होती है, जबकि हम रोबोट की बात करें तो ये एक ही वक्त में कई तरह के कामों के लिए डिजाइन किया जाता है, तो ये हाउस होल्ड वर्क के लिए आइडियल है। लेट्स टेक अनदर स्लाइड नाउ डियर स्टूडेंट, वी हैव फिनिश्ड आवर टॉपिक। गुड बाय, टेक केयर, थैंक यू वेरी मच।